तो हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग? नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो ठीक है गाइज, अब मैं जा रहा हूँ बाहर की तरफ। आज मुझे किसी का मर्डर करना है, इसलिए बाहर की तरफ जाना पड़ रहा है। ठीक है तो यार, आज मैंने किसी की सुपारी ले ली है, वो भी लेडीज़ की। तो गाड़ी फॉर्च्यूनर में मैं कई बार जा चुका हूँ, तो दूसरी गाड़ी मंगाऊंगा। अब पहले कपड़े बदल लेता हूँ। तो अब कपड़े चेंज करके मंगा रहा हूँ आप अपने लिए एक गाड़ी। इसमें तो नहीं जा सकता, तो मैं अपने लिए एक गाड़ी मंगाऊंगा गाइज। ठीक है, तो मैं अपने लिए गाड़ी मंगा लेता हूँ। तो गाड़ी आ चुकी है गाइज फाइनली। तो अब मैं इसमें बैठ के जाऊँगा। ठीक है, तो अभी मैं जाऊँगा। कुछ नहीं पता, आगे से इसे भी बलद न पड़ जाए। ठीक है, तो अभी तो इसे ले जा रहा हूँ मैं, ताकि गाड़ी मुझे ऐसी गाड़ी ले जानी है जो पुलिस पे पीछे ना। ठीक है, तो अभी मैं जा रहा हूँ यार उसका मर्डर करने के लिए। ठीक है, इतने मैं वहाँ जाऊँ, इतने का आप लाइक और सब्सक्राइब पे ठोस दो भाई, ठोस दो यार। तो गाइस मैं जा रहा हूँ अभी फाइनली। अभी मुझे बहुत दूर जाना है, यहीं आसपास रोड पे भी हो सकती है वो लड़की जिसका मुझे मर्डर करना है। ओ बे, ये क्या हो गया? बे, लगता है गाड़ी एक्सीडेंट हो गई यार। तो गाइस इसे सीधा कर लेता हूँ पहले। तो ठीक है, देखता हूँ कितनी टूट चुकी है। ठीक है, तो गाइस मुझे तो ऐसा लगता है इसमें अब नहीं जाना चाहिए, दूसरी गाड़ी मंगानी चाहिए यार। देखता हूँ थोड़ी चलाकर चल जाएगी तो, नहीं तो दूसरी गाड़ी मंगानी पड़ेगी। देखो गाड़ी लहरा रही है, देख ढंग से नहीं चल रही है यार। तो गाइस अभी मैं जा रहा हूँ, तो अब के चल गई है। अब के मैं इसमें ही जा रहा हूँ अभी तो। ओबे ओबे वाह यार, मैं पहले ही कह रहा ये गाड़ी नहीं चल रही है ढंग से। तो गाइस जब मैं गाड़ी बदल देता हूँ। ठीक है, दूसरी गाड़ी मंगा लेता हूँ। तो अभी फाइनली मैं दूसरी गाड़ी मंगाऊंगा, बाइक मंगा लेता हूँ, ऐसे करता हूँ। तो गाइस जब मैं बाइक मंगा रहा हूँ 7 ओबे, ज़्यादा नंबर लग गया यार। चलो एक कट करता हूँ। तो बाइक भी आ चुकी है फाइनली गाइज। तो मैं बाइक पे बैठ के चलता हूँ उस लड़की का मर्डर करने के लिए। तो गाइज देख सकता है, अभी मैं जा रहा हूँ जंगलों की तरफ। मुझे अभी फ़ोन आया है कि जंगलों की तरफ है वो लेडीज़। ठीक है, तो मैं बिगड़ सोचे समझे चल देता हूँ जंगलों की तरफ उसे मारने के लिए। तो गाइज अभी देख सकते हो आप लोग। ओ मिल गई गाइज, मिल गई। यस यस, मिल गई। तो गाइज अभी मुझे इसे टपकाना है और कुछ नहीं करना है। ठीक है, तो मैं अभी घर ले लेता हूँ। तो मैंने गन, अरे ये आने वाली नहीं, हाँ ये वाली लेनी है। ठीक है गाइज, अबे सूती न चुकेगा मेरे हिसाब से। ओबे एक एक नहीं लगी, एक नहीं लगी, नहीं लगी, नहीं लगी। अब कि ये वाली लगनी चाहिए, कुछ भी हो जाए यार। ए यार, ओबे लग गई भाई, लग गई। तो यहाँ से अब भागना पड़ेगा, पुलिस आया है उससे पहले मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा। ठीक है, तो मर चुकी है गाइज, मैं इसे देख कर निकल पड़ता हूँ। अबे जल्दी चलना। तो गाइज अभी मैं बाइक पे बैठता हूँ। पुलिस इससे पहले पुलिस आ जाए, इससे पहले मुझे यहाँ से जाना होगा। तो गाइज मैं यहाँ से अब निकलता हूँ, पुलिस आ जाए उससे पहले मुझे यहाँ से निकलना होगा। ठीक है, ओबे भाई अभी थोड़ी थोड़ी बची है ठुसने से। ठीक है, तो गाइज ओए गाइज पुलिस आ चुकी है, पुलिस आ गई है भाई, यहाँ से भागना पड़ेगा। ओबे ओबे जल्दी भागना भाई, एक गाड़ी आगे भी खड़ी है भाई। इनको इतनी जल्दी फ़ोन किसने कर दिया भाई? यहाँ से तो जल्दी जाना पड़ेगा, नहीं ये छोड़ेंगे नहीं मेरे को। अबे एक गाड़ी और है यार, सेट। यहाँ से तो जल्दी जाना होगा। अबे यार, ओ नो नो नो, यहाँ तो और भी पुलिस है यार। अबे अबे एक और आ गई, एक और आ गई। अबे बाइक चल क्यों नहीं रही है? अबे गोली बरसा दी भाई है। अबे बाइक चल क्यों नहीं रही है यार? तो गाइस इन लोगों ने गोली बरसा दी, मेरे पास चला नहीं जा रहा है। ठीक है, बाइक में जाने क्या हो गया है? नो नो, अरे यार मर गया, सेट। तो गाइस सब्सक्राइब कर देना चैनल को। ठीक है, बहुत बुरा हुआ आज।